एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। बर्तमान जहाँ सूचना मिली 23 तारिख में आसूची एक बड़ लघुचाप ओडिशा रे आगामी दिन में प्रबल तीव्र मात्रा वर्षा रही बेले आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर केतेगुड़िए जिला वार्निंग जारी कर तेबे बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा पाग को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर यह सब जिला मानू येलो वार्निंग सहित ऑरेंज वार्निंग जारी करछि। तेबे केउं जिले में अधिक मात्रा प्रभाव पड़िबो ता नै वीडियो रे संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु, जा फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना हम चैनल रे आपण पाई परिबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर पर नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर में सक्रिय अवपात प्रभाव में सारा राज्य में जारी रही वर्षा, विशेषकर दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में प्रबल तीव्र मात्रा वर्षा होइछि। गत 24 घंटा मध्य मालकानगिरी चित्रकोंडा ठारे सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड कर दक्षिण ओडिशा को वर्षा उबुडुबु करथिला बेले आउ 3 दिन ओडिशा रे प्रबल तीव्र मात्रा वर्षा रही जमापड़ी एवं आगक आसुछि एक बड़ लघुचाप बोली जमापड़ी। बंगोपसागर सक्रिय अवपात ओडिशा उपकूल अतिक्रम कर सारी फल 24 घंटा मध्य यह क्रमशः दुर्बल हेबो। हेले एहार प्रभाव में राज्य विभिन्न स्थान में तुहाको तुहा वर्षा जारी रहिबो। विशेषकर दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में प्रबल तीव्र मात्रा वर्षा रही लगाण वर्षा जारी रही बेले तलुआ अंचल में पानी जमी जबार आशंका रही। आसंता काली सकाळ 7टा पर्यंत किछि मात्रा जिले में अति प्रबल वर्षा हेबा नै आशंका कर गंजाम गजपति रायगड़ा कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट मालकानगिरी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सेपरी प्रबल वर्षा को आशंका करथिला बेले कंधमाल नयगड़ खोर्धा कटक अनुगुल ढेंकानाल बौद्ध सोनपुर बलांगीर बरगड़ और नुआपड़ारे अधिक मात्रा वर्षा येलो वार्निंग जारी कर 21, 22, 23 तारिख में अधिकांश स्थान में हालुकार मध्यम धरणर वर्षार संभावना रही। लगाण वर्षा कोरापुट जिलार वैपारिक गुड़िक व्यापक क्षयक्षति होइछि। कौनसी गछ पड़ी रास्ता अवरोध होइछि तो केउंठी घर भांगी भुसुड़ी पड़ी। अन्यपटे मालकानगिरी जिले में लगाण वर्षा जारी रही। खैरफुट चित्रकांड कोरुकांड एवं कालीमेला वर्षा होइछि फल जातीय राजपथ उपरे जल वर्षा प्रभावित होइछि। अपरपक्ष राज्य में बन्या परिस्थिति नाही बोली जल संपद विभागर सर्वोच्च जंत्री रंजन महांती कहिसेंती। से कहिसेंती जे जलभंडार स्थिति बढ़ी। गतकाली सुधा जलभंडार स्थिति ठीक नथिला। गत वर्ष बालीमेला जलभंडार रे जहाँ स्थिति होइतिला ताहा वर्षा जोगु 3 फुट बढ़ी। तेबे आगामी दिन में ओडिशा रे प्रबल तीव्र मात्रा वर्षा रही बेले जल संपद नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर सूचना प्रदान कर तेबे यही सब जिलागुड़ी अलर्ट रही आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर कहुई। आगामी दिन में ओडिशा रे प्रबल तीव्र वर्षा कारण तलुआ अंचल में जलबंदी समस्या देखा मिली। एथिपाई संलग्न अंचल जिलापाल मानकु सतर्क रहिबाकु कहिसेंती स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर। एथिपाई ओडिशा रे प्रबल तीव्र मात्रा वर्षा रही बेले आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर एही सब जिला मानकु अलर्ट जारी कर तेबे आपण माने केउ जिल्लारु आम वीडियो को देखुछन्ती आपण अंचल में वर्षार परिमाण केउ भली रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जणांतु। तो यह आज मुख्य खबर जदि वीडियो आपको भल लगी था वीडियो गोटे लाइक करूँ, सांगसाथी सहित व्हाट्सएप जरिए अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छा प्रथम थर पर चैनल वीडियो देखुंत चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित विशेष सूचना आम चैनल पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।